الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان وقال النبي صلى الله عليه وسلم بني الإسلام على خمس شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت لمن استطاع إليه سبيلا متفق عليه محترم سامعین کرام بزرگان دین اور نوجوان ساتھیوں گزشتہ سال رمضان المبارک کا مہینہ اور اس سے پہلے رمضان کی تیاری شعبان کے مہینے کا جس انداز سے ہم نے تجربہ کیا اور جس انداز سے تیزی کے ساتھ وہ کرونا وائرس کے نظر ہو کر کے ہم سے رخصت ہو گیا وہ پوری کی پوری داستان آج بھی ہمارے ذہن و دماغ میں ازبر ہے۔ اللہ رب العالمین نے ہم کو اس مہینے میں اور اس مبارک مہینے کے استقبال کے لیے اتنا بھی موقع عنایت نہیں فرمایا کہ ہم مسجدوں کو آباد کر سکیں، قرآن مجید کی تلاوت کے لیے تراویح میں حاضری دے سکیں، یا دعاؤں کے لیے رات کے قیام کے لیے اللہ رب العالمین کو یاد کرنے کے لیے اللہ رب العالمین کے گھروں کو آباد کر سکیں۔ یہ حقیقت میں ایک مسلمان کے لیے، ایک مومن کے لیے، اور ایک ایسے مسلمان کے لیے جو حقیقت میں قرآن و سنت کی پیروی کرنے والا تھا، ایک قیمتی موقع تھا کہ وہ تنہائی میں اللہ رب العالمین کو راضی کر سکے، اللہ رب العالمین کی رضا مندی کو تلاش کر سکے۔ وہ گھروں میں رہ کر کے اپنی نسلوں کی، اپنے بچوں کی اور اپنے گھرانوں کی اسلامی تربیت پر قادر ہو سکے، یہ مومنوں کے لیے ایک قیمتی سرمایہ تھا۔ اور وہیں اسی کرونا وائرس کو اللہ رب العالمین نے سرکش افراد کے لیے ایک ایسی وبا اور ایک ایسا عذاب بنا دیا کہ جس کے نتیجے میں جو سال بھر مسجدوں سے تعلق نہیں رکھتے تھے، تلاوت کلام پاک سے ان کا کوئی رابطہ نہیں تھا، قرآن و سنت کی پیروی کی ان کو کوئی فکر نہیں تھی، ان لوگوں کے لیے جیسے عام ایام گزرتے تھے ویسے ہی وہ رمضان، وہ شعبان، عیدین، عید الاضحیٰ، عید الفطر اور یہ سارے کے سارے قیمتی مواقع ویسے ہی گزر گئے جیسے عام ایام میں گزرتے ہیں۔ تو اللہ رب العالمین نے جہاں ہم کو مسجدوں سے محروم کیا، مسجدیں ویران پڑی رہی، جان کے خطرے کے نتیجے میں ہم اس بات پر مجبور کر دیے گئے کہ ہم مسجدوں کو نہ آ سکیں، گھروں سے باہر نہ نکل سکیں، اس کے بعد رمضان کا مبارک مہینہ پھر سے 11-12 دنوں کے بعد ہمارے اوپر سایہ فگن ہونے والا ہے، اور دوبارہ سے اللہ رب العالمین کی یہ آزمائش، یا دوسرے الفاظ میں کہیں کہ اللہ رب العالمین کا یہ عذاب اب تک ہمارے کرتوتوں کے نتیجے میں ہمارے سروں پر منڈلا رہا ہے، اور ہم کو اب تک اس بات کی دعوت دے رہا ہے کہ اللہ رب العالمین کی جانب رجوع کر لیا جائے، اللہ رب العالمین کو راضی کر لیا جائے۔ بیماریوں کو پیدا کرنے والا، بیماریوں کو ختم کرنے والا، شفا یابی دینے والا، صحت و تندرستی عطا کرنے والا، اس بات پر قدرت دینے والا کہ انسان اپنی مرضی سے گھروں سے نکلے، آرام کے ساتھ گھروں میں پہنچے اور آرام کے ساتھ زندگی گزارے، یہ ساری کی ساری توفیق اللہ رب العالمین کی دی ہوئی ہے، اس پر ہم کو اللہ رب العالمین کی شکر گزاری ادا کرنی چاہیے۔ لیکن بدقسمتی یہ ہے
कि आज के दौर में कल कुछ लोग ऐसे थे जो आज बाहयात नहीं हैं, बहुत सारे लोग पिछले जुमा में मौजूद थे आज मौजूद नहीं हैं। इंसान की जिंदगी इस कोरोना वायरस और आजकल की वबाओं के नतीजे में इतनी कमजोर होकर के सामने आई है कि एक इंसान जीते जागते लोगों से हंसते बोलते खाते पीते उठते बैठते लोगों से तआमुल करता है और पता चलता है कि देखते देखते वो बीमार पड़ा और बीमार पड़ते ही इस दुनिया से रुखसत हो गया। हमको अपनी इस कमजोर लाचार और इसी तरीके से ऐसी कमजोर जिंदगी से इबरत हासिल करके अल्लाह रब्बुल आलमीन की जानिब हमको रुजू करना चाहिए। रमजान का मुबारक महीना गुज़िश्ता साल भी आया, हर महीने बंद रहे, बड़ी बड़ी मस्जिदों में ताले लग गए, मुसलमान घरों में इबादत करने पर मजबूर हो गए। लेकिन यहां सवाल यह है कि उस तन्हाई में जब अल्लाह रब्बुल आलमीन को राजी करने का मौका मिला, रमजान में मस्जिदें अगरचे वीरान रही लेकिन हमको घरों के अंदर इबादत के यहां से ज्यादा मौके फराहम हुए। हम जमात से इमाम के बकदर सजदा कर सकते थे, इमाम के सजदे और इमाम के रुकू के बराबर सजदे कर सकते थे, लेकिन घरों में हमको अल्लाह रब्बुल आलमीन ने वो मौका फराहम किया कि हम तवील सजदे करें, तवील इबादत करें, लंबी लंबी तिलावत करें, पूरी पूरी रात हम इबादत में गुजारें और दिन में आराम कर लिया करें। ये मौका मिला, हमने इस मौके से कितना फायदा उठाया, ये लम्हे फिक्रिया है। अब रमजान आ रहा है, कोरोना वायरस का कहर फिर से नजर आने लगा। इसी दिल्ली में पिछले 24 घंटों के अंदर तकरीबन 9-10 मौतें हो गई, 2000 से ज्यादा मरीज पकड़ में आए और उनको कोरोना वायरस की तस्दीक की गई और ये सारी की सारी चीजें अब दोबारा से उभर रही हैं। लेकिन ये अल्लाह रब्बुल आलमीन का मुकद्दर है। हम में बहुत सारे जज्बाती मुसलमान ऐसे हैं जो ये कहते हैं कि ये साजिश के नतीजे में ऐसा किया जा रहा है। अगर ये साजिश होती तो अमवात नजर ना आती, ये साजिश होती तो हरमैन बंद ना होते, ये साजिश होती तो अल्लाह रब्बुल आलमीन के मौजूद होते हुए उसकी नुसरत व तौफीक और उसकी ताकत व कुदरत के बावजूद इन मस्जिदों में ताले नहीं लगाए जाते। अल्लाह रब्बुल आलमीन जानता है कि उसको इबादत की तौफीक कैसे देनी है, वो जानता है कि वो मुसलमानों को सच्चा मुसलमान कैसे बनने पर आमादा करे। हमारी जिम्मेदारी है कि हम इन आजमाइशों से इबरत हासिल करके अल्लाह रब्बुल आलमीन की जानिब रुजू करें। अब आज 19 शाबान की तारीख है, ठीक 11 या 10 दिनों के बाद रमजान का मुबारक महीना शुरू होने वाला है। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सबको इस महीने में पिछले साल की भी कसर पूरी करने, मस्जिदों को हकीकी माने में आबाद करने और रमजान के रोजों के मकसद तकवा और परहेजगारी की तकमील करने और उसके मुताबिक जिंदगी को गुजारने की तौफीक अता फरमाए। हकीकत में ये मुबारक महीना इतना मुबारक महीना है कि बाज असलाफ से इस बात का तस्करा मिलता है कि वो साल के 6 महीने सिर्फ इस बात की दुआ करते थे कि अल्लाह रब्बुल आलमीन मुझको रमजान मिल जाए, ऐसा ना हो कि मैं रमजान से पहले फौत हो जाऊं। हमारे असलाफ का तरीका था कि साल के 6 महीने रमजान को पाने की दुआएं करते थे, रोते थे, गिड़गिड़ाते थे, अल्लाह रब्बुल आलमीन के आगे लंबे लंबे सजदे करके ये दुआ करते थे कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमको रमजान नसीब फरमा दे, रमजान की बरकतों से फायदा उठाने, उसमें तौबा इस्तिगफार करने, तिलावत कलाम पाक का एहतमाम करने की तौफीक अता फरमा। और दूसरे 6 महीने में यानी बकिया 6 महीनों में वो इस बात की दुआ करते थे कि अल्लाह रब्बुल आलमीन रमजान मिले तो उसमें आमाले सालिहा की तौफीक भी अता फरमा देना, रमजान मिले तो उसमें जो आमाल हम अंजाम दें उसमें रियाकारी से दुनियावी आलाइशों से बचते हुए कुरान और सुन्नत के मुताबिक उनको अंजाम देने की तौफीक और उनको कबूल भी फरमा लेना। ये दुआएं करते करते बकिया 6 महीने हमारे असलाफ के गुजर जाते थे। खुद रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा और सहाबे इकराम फरमाते हैं
कि जब रमजान करीब आता था तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी कमर कस लिया करते थे, अपने घर वालों को जगाते थे, शाबान ही से नफली रोजों का एहतमाम करके रमजान की तैयारी की कोशिश में लग जाते थे। ये हमारे असलाफ का तरीका था। लेकिन आज के दौर में हमारी सूरत हाल क्या है, मैंने खुद देखा है। अरबों में ऐसे बुजुर्ग मौजूद हैं जो 29वीं शब को मगरिब के पहले ही बैठ जाते हैं मस्जिदों में कि अल्लाह रब्बुल आलमीन आज के दिन किसी भी तरीके से रमजान का चांद नजर आ जाए, हमको एक इजाफी दिन मिल जाए। और यही सूरत हाल 29 रमजान की सवेरे से उनकी होती है। रोते हैं, गिड़गिड़ाते हैं और दुआ करते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन काश रमजान का एक दिन और मिल जाए और 29वें का चांद ना हो बल्कि 30 दिन पूरे हो जाएं, एक दिन मजीद नसीब हो जाए। ये सूरत हाल थी हमारे असलाफ की। हमारी जिम्मेदारी है कि मौजूदा पुरफितन दौर, जिस दौर में आए दिन इस्लाम के खिलाफ नए नए फितले शक्ल ले रहे हैं, कहीं कुरान मजीद के खिलाफ आवाजें बुलंद की जाती हैं, कहीं हमारे प्यारे हबीब जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उंगलियां उठाई जाती हैं, आपकी तौहीन की जाती है। और उत्तर प्रदेश जो कि फितनों फसाद का गढ़ बनता चला जा रहा है, वहां से अभी दो दिन पहले एक पब्लिकेशन ने निसाबे तालीम की एक किताब के अंदर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तस्वीर छापने की जुरत की और उसके बाद पूरा वबाल उड़ गया। ये सारी की सारी सूरत हाल हमारे सामने होनी चाहिए। हमारे सामने ये भी होना चाहिए कि बाज ऐसे अफराद जिन्होंने आज कुरान मजीद की तौहीन की है और सारी दुनिया तिलमिला करके रह गई, वही लोग इससे पहले सहाबे किराम पर, सहाबे किराम के खिलाफ उंगलियां उठा करके उनकी तौहीन करते रहे, इस्लामी तालीमात को हकारत की निगाहों से देखते रहे, तब हमारी गैरत बेदार नहीं हुई और हमने किसी भी अंदाज से अपनी इस्लाह का जिम्मा नहीं उठाया। तो आए दिन इस्लाम पर, इस्लामी तालीमात पर, इस्लामी शायर पर, इस्लामी मुकद्दसात पर, इस्लामी शख्सियात पर जिस अंदाज से आए दिन रोजाना कोई नई नए हमले किए जा रहे हैं, ऐसी सूरत हाल में हमारी ये जिम्मेदारी है कि हम कुरान और सुन्नत को समझें, अल्लाह रब्बुल आलमीन की जानिब पलटें, रुजू करें, तौबा और इस्तिग़फ़ार करें। मैंने जो आयत करीमा आपके सामने तिलावत की है उसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने वाज़ह फरमा दिया, शहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िल फ़ीहिल कुरआन हुदल लिन्नासि व बय्यिनातिन मिनल हुदा वल फुरक़ान। ये रमजान का महीना वही महीना है जो 10-12 दिन के बाद शुरू होने जा रहा है। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमको नसीब फरमाए, हमको इस रमजान के मुबारक महीने का इस्तकबाल करने, उसमें नेक आमाल को अंजाम देने, अल्लाह रब्बुल आलमीन से तौबा इस्तिगफार करने की तौफीक अता फरमाए। हकीकत यह है कि रमजान का चांद देख करके मस्जिदों को आबाद करना, ईद का चांद देख करके शैतानों को आबाद करना और मस्जिदों को वीरान करना, ये हमारा वतीरा है, ये हमारा तरीका है। और ये तरीका इस बात की वाज़ह दलील है कि हमारे अंदर रमजान के रोजों का मकसद हकीकी तकवा और परहेजगारी, और इसी तरीके से रमजान के रोजों से अल्लाह रब्बुल आलमीन की रजामंदी को तलाश करने की तड़प नहीं है बल्कि एक तसव्वुर है कि ये मौसम बहार है, इसमें चल करके बेहतरीन से बेहतरीन कपड़े पहने जाएं, तिलावत का एहतमाम किया जाए, मस्जिदों को आबाद किया जाए। अगर तकवा और परहेजगारी, नेक नियती और इखलास की नियत से ऐसा किया जाता तो ईद का चांद देख करके ये मस्जिदें मरसिया खाना होती, ये मस्जिदें वीरान ना होती। ये मुसलमानों का अलमिया है कि मुसलमान वक्त मुतायन करके नेकियां करता है और पूरे साल गफलत का शिकार रहता है। रमजान के मौके से हम कसरत के साथ नेकियां करें, अल्लाह रब्बुल आलमीन की जानिब रुजू करें, ये मतलूब है। लेकिन रमजान के बाद अगर ईद के बाद हमारी नमाजें छूटने लगें, तिलावत कलाम पाक को आइंदा रमजान तक खैरबाद कह दिया जाए तो समझ लें कि आपकी नीयत के अंदर खोट है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया रमजान ही का वो महीना है
जिसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद को नाजिल फरमाया। ये कुरान मजीद लोगों की हिदायत की किताब है और हमने इसको मेहराब की किताब बना दिया। हमने इसको एक शबी शबी ने और दो तीन शब में तिलावत करने की किताब बना दिया। हमने कुरान मजीद को ताकों में सजाने और अपने बाजुओं पर और अपनी गर्दनों में तावीज गंडे करके हराम काम को इर्तिकाब करके हमने इसको जेब और जीनत की किताब बना दिया। ये कुरान मजीद जिंदगी का पैगाम देने वाली किताब थी। ये कुरान मजीद एक ऐसी किताब है जिसको जिब्रील अमीन के जरिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पाकीजा दिल पर नाजिल फरमाया और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसके बारे में वाज़े कर दिया। वइन्नहु लतंजीलु रब्बिल आलमीन, ये किताब तमाम जहानों के पालनहार की जानिब से नाजिल करदा किताब है। वो पालनहार जानता है कि सांप और बिच्छुओं को कैसे रोजी रोटी मिलेगी, वो जानता है कि रास्ता चलते इंसानों को कैसे उनकी भूख और प्यास मिटाई जाएगी, वो जानता है कि जानवरों के लिए रोजी रोटी कैसे मुहैया हो, वो जानता है कि जिन्नात कैसे जिंदगी गुजारे, वो जानता है कि समंदरों की तहों में और पानी के निचले हिस्से में मछलियां और कीड़े मकोड़े कैसे जिंदा रहते हैं, वो जानता है कि आसमान पर फिरने वाली मखलूक फरिश्तों को उसने कौन सी जिम्मेदारियां दी हैं। तो वो तमाम जहानों का पालनहार है और जो तमाम जहानों का पालनहार हो उसकी नाजिल करदा किताब, उसका नाजिल करता कलाम अगर हमारे लिए साल के 12 महीनों में से सिर्फ एक महीने की किताब होकर के रह जाए और उस एक महीने में भी हम उसको एक रात, दो रात, तीन रात, पांच रात, 10 रातों में खत्म करके अलविदा कह दें और उसको अगर पूरे महीने पढ़ा जाए तो भी उसके तराजिम से, उसकी तालीमात से हमारा कोई वास्ता ना हो, हम उसको समझने की कोशिश ना करें, उससे इबरत हासिल करने की कोशिश ना करें, उसमें क्या हुक्म दिए गए उनको पकड़ने और उनके मुताबिक जिंदगी को ढालने की कोशिश ना करें, तो समझ लें ये किताब हमारे लिए वबाले जान है। उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, इन्नल्लाह यरफ़ु बिहादल किताब अक़वामन व यज़ऊ बिही आखरीन, कि अल्लाह रब्बुल आलमीन इस किताब के जरिए एक कौम को सलबंदी अता फरमाता है, क्योंकि वो कौम इस किताब को समझती है, पढ़ती है, उसके मुताबिक अमली जिंदगी में ढलती है। और सहाबे किराम कहते हैं कि मुसनद अहमद की रिवायत है कि हम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुरान मजीद की 10 आयतों को पहले पढ़ना सीखते थे, उसके बाद उनकी तिलावत, उनके तर्जमे और उनके अहकाम मसाइल को समझते थे, फिर उन पर अमल पैरा हो जाते थे। जब अमली तदबीक की शक्ल में हम जिंदगी को ढाल लेते थे तब अगली 10 आयतें सीखी जाती थी। ये असल तसव्वुर है हमारे असलाफ का कुरान मजीद के ताल्लुक से। माफ फरमाएंगे, यालमून तालमून की तिलावत करके एक महीने में इसको उठा करके बाहर फेंक देना और बकिया 11 महीनों के लिए इससे रिश्ता खत्म कर देना, यह कुरान मजीद की खिलाफ वर्जी है। जो कुरान मजीद हमारी हिदायत के लिए बनाया गया उस कुरान मजीद को हमें अपनी हिदायत के लिए समझना चाहिए और उसके मुताबिक जिंदगी ढालनी चाहिए। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया रमजान ही का महीना वो महीना है जिसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद को नाजिल फरमाया। हुदल लिन्नास, ये कुरान मजीद लोगों की रहनुमाई करती है, सिर्फ दीनी उमूर में नहीं बल्कि दुनियावी उमूर में भी ये कुरान मजीद लोगों की रहनुमाई करने वाली किताब है। ये कुरान मजीद बताता है कि जमीन की तहों में पानी की क्या हकीकत है। ये कुरान मजीद वाज़ह करता है कि आसमान के सितारे, चांद, सूरज और आसमान की हकीकत, जमीन की हकीकत, समंदरों की हकीकत, समंदरों की मखलूकात की हकीकत, दुनिया में जिंदगी गुजारने वाला इंसान, जानवर, चरिंद परिंद, दरिंदे, ये जो भी चीजें दुनिया के अंदर पाई जाती हैं, चाहे जमादात हो, घास फूस हो, खेत बाड़ी हो, खेती बाड़ी हो, इन सारी की सारी चीजों के बारे में इस मुकद्दस किताब ने जो हकायक पेश कर दिए वो दुनिया में तरक्की
और आसूदगी के साथ, तसल्ली के साथ, इत्मीनान के साथ जिंदगी गुजारने का ऐसा नुस्खे कीमिया है कि दुनिया की कोई ताकत उसको पेश नहीं कर सकती। लेकिन हमने इस कुरान मजीद को तावीज गंडे की कब्रों पर पढ़ने की किताब बना दिया, हमने इस कुरान मजीद को बाज हुफाज के साथ खास करने की किताब बना दिया, जबकि ये किताब जिसके बारे में उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला ने फरमाया इन्नल्लाह यरफ़ऊ बिहादल किताब अक़वामन, कि अल्लाह रब्बुल आलमीन इस किताब पर अमल पैरा होने, इसको समझने, इसके मुताबिक जिंदगी गुजारने के नतीजे में एक कौम को तरक्की अता फरमाता है। वयज़ऊ बिही आखरीन, और इसको छोड़ देने, महज तबर्रुक समझ लेने और अपने मकसद के लिए अपनी मर्जी के मुताबिक इस्तेमाल करने के नतीजे में, गलत अंदाज से इसको इस्तेमाल करने के नतीजे में कुछ लोगों को जलील खार कर देता है, तबाहो बर्बाद कर देता है। तो ये कुरान मजीद दो धारी तलवार है। मुसलमान इसके जरिए से तरक्की करना चाहता है तो वो इससे इबरत हासिल करे। तो ये रमजान का महीना ये शहर कुरान है, कुरान मजीद का महीना है। इसी महीने की आखिरी अशरे की ताक रातों में से किसी रात में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद को नाजिल फरमाया और धीरे धीरे ये रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक दिल पर नाजिल किया जाता रहा। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया व इन्नहु लतंजील रब्बिल आलमीन, ये तमाम जहानों के पालनहार की जानिब से नाजिल करदा किताब है। नजल बिहिर रूहुल अमीन, इसको रूहे अमीन अमानतदार फरिश्ता लेकर के नाजिल हुआ। आज के दौर में न जाने कौन कौन से अकायद और इस बात का अकीदा कि जिब्रील अमीन से कुरान मजीद के नुजूल के बारे में गलतियां सरजद हो गई थी और उन्होंने गलती से कहीं उतारना था लेकिन कहीं और नाजिल कर दिया, इस अंदाज के अकायद हमारे मुसलमानों में राइज हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जिब्रील अमीन की सदाकत, उनकी अमानतदारी की खुद गवाही दी, फरमाया नज़ल बिहिर रूहुल अमीन, इसको अमानतदार फरिश्ता लेकर के नाजिल हुआ। अला कल्बिका लितकून मिनल मुंदिरीन, ए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसके नुजूल के लिए आपके मुबारक दिल का इंतखाब किया गया। ये वो मुबारक दिल था जिसको अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नबूवत देने और मबऊस करने से पहले दो मरतबा रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुबारक सीना चाक करके दिल को उससे निकाला, सोने के बर्तन में रखा गया और उसके बाद आबे जमजम से उसको साफ करके गुस्ल दे करके दोबारा अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसको आपके सीने में नसब करा दिया। फरिश्तों के जरिए यह अमल दो मरतबा पेश आया। क्यों पेश आया? क्योंकि आगे आने वाली जिंदगी में इसी शख्सियत पर इकरा बिस्म रब्बिकल लज़ी खलक के जरिए कुरान मजीद के नुजूल की इब्तिदा होने वाली थी। तो ये मुबारक किताब है जो मुबारक दिल पर नाजिल की गई बिलिसान अरबी मुबीन, और वाज़ह अरबी जबान जो दुनिया की मुकद्दस तरीन और दुनिया की फसीह तरीन जबान है, उस जबान में इस कुरान मजीद को नाजिल किया गया। तो ये कुरान मजीद हमारे लिए हर नाहिये से रहमत व बरकत है, इसको अपनाना हमारी जिम्मेदारी है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस्लाम की बुनियाद पांच चीजों पर है। एक ये कि इंसान इस बात की गवाही दे कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के अलावा कोई माबूद हकीकी नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह रब्बुल आलमीन के बंदे और उसके रसूल हैं। इसी तरीके से नमाज कायम करना, जकात अदा करना और रमजान के रोजे रखना और इस्तेआत की सूरत में हज बैतुल्लाह को अंजाम देना, अरकान इस्लाम का एक बुनियादी रुकन रमजान के रोजों की पाबंदी है। रमजान के रोजों का कोई इंकार कर दे तो वो इस्लाम से खारिज है, कोई नमाज का इंकार कर दे तो वो इस्लाम से खारिज है। इन अरकान में से किसी एक रुकन का इंकार करने वाला इस्लाम में दाखिल नहीं रह सकता है। तो रमजान के मुबारक महीने में जो रोजे हम रखते हैं इसको भी अरकान इस्लाम का एक रुकन करार दिया गया। हम इसको अमली तौर पर अपनी जिंदगी में अपनाएं, इसके तकाजों का ख्याल रखें
और इसके तकाजों के मुताबिक अपनी जिंदगी को ढालने की कोशिश करें। यह हमारी बुनियादी जिम्मेदारी है। बाज असलाफ के बारे में जैसा कि मैंने बताया कि 6-6 महीने वो रमजान के नेक अमाल की कबूलियत और रमजान को पाने के लिए दुआएं किया करते थे। इसी तरीके से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अताकुम शहरु रमजान शहरुन मुबारक फरदल्लाहु अलैकुम सियामा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि तुम्हारे पास तुम्हारे दरमियान रमजान का मुबारक महीना आया है। सहाबे इकराम को मुखातब किया कि तुमको शहर रमजान मिल गया है। ये ऐसा महीना है जिसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तुम्हारे ऊपर रोजे वाजिब और फर्ज किए हैं। और आगे फरमाया तुफ्तहु फीही अबवाबुल जन्ना, इस मुबारक महीने में जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं। वह तुगलकु फीही अबवाबुल जहीन, और जहन्नम के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं। वह और उसके बाद फरमाया वह तुगल्लु फीही मरदत शयातीन, और सरकश शैतानों को इसमें जकड़ दिया जाता है। वफीही लैला हिया खैरुम मिन अल्फ शहर, और इसी मुबारक महीने में एक ऐसी रात रखी गई जो पूरे 1000 साल की इबादत से बेहतर उसकी इबादत है। मन हुरिम खैरहा फकद हुरिम, जो इसकी खैर से महरूम कर दिया गया गोया वो दुनिया और आखिरत में तमाम चीजों से महरूम कर दिया गया। ये सहीहुल जामे की रिवायत है। इसी तरीके से हमारी जिम्मेदारी है कि रमजान की आमद से पहले रमजान के आने पर खुशी का इजहार करें, इस बात की दुआ करें कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमको रमजान का मुबारक महीना नसीब फरमाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन की हमदो सना बयान की जाए, नियत के अंदर इखलास पैदा किया जाए और अल्लाह रब्बुल आलमीन की रजामंदी के लिए तमाम आमाल को अंजाम दिया जाए। रमजान के पहले ही से रमजान की तैयारी मुकम्मल कर ली जाए, यहां तक कि ईदैन या ईद उल फित्र के लिए बाजार करने और रमजान के अय्याम और रमजान की रातों को उसमें जाये करने से बेहतर है कि रमजान के चांद को देखने से पहले ईद की तैयारी भी मुकम्मल कर ली जाए, ताकि रमजान के महीने का कोई भी लम्हा और कोई भी वक्त हम इबादत से जाये ना करें। हम अपनी जिम्मेदारियों पर जाएं, अपनी जॉब करें, अपनी जिम्मेदारियां निभाएं, लेकिन जब मौका मिले तो तिलावत कलाम पाक तौबा और इस्तिग़फ़ार का मुकम्मल ख्याल किया जाए। रमजान के इस्तकबाल की एक बुनियादी जिम्मेदारी हमारी यह है कि रमजान से पहले हम सच्ची तौबा करके रमजान के इस्तकबाल की तैयारियां करें। बाज असलाफ का कहना है कि मैंने 1 साल क़यामुल लैल से गफलत का मैं शिकार हो गया, क़यामुल लैल से और तहज्जुद से गफलत का शिकार हो गया, उससे महरूम कर दिया गया। और महरूम किए जाने के असबाब पर जब मैंने गौर व तदब्बुर किया तो मैं ये समझ सका कि कुछ गुनाहों के नतीजे में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुझसे क़यामुल लैल और तहज्जुद की तौफीक को छीन लिया है। रमजान की तरावी में हमारे नौजवानों का, हमारे अफराद का मस्जिदों की गलियों में टहलना और उसके बाद जब ये देखना कि इमाम रुकू में जाने वाला है तो दौड़ करके रुकू को पकड़ लेना और उस रकात को शामिल मान करके अपनी नमाज को तबाह करना, जाय करना, ये हमारा वतीरा है। हमें अल्लाह रब्बुल आलमीन से कुर्बत इख्तियार करनी है तो उसकी रजामंदी के लिए इबादात के अंदर लज्जत पैदा करनी होगी, खुशू व खुजू पैदा करना होगा तो सच्ची तौबा कर लें। फुज़ैल बिन अय्याज रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं इदा कुंता ला तस्ततीअ क़ियाम अल-लैल व सियाम अन-नहार फअलम अन्नका महबूसुन व क़द क़य्यदतुका ज़ुनूबक। फरमाया कहते हैं कि अगर तुम ये देखो कि तुम क़ियाम अल-लैल और रात के तहज्जुद साल के पूरे अय्याम में सिर्फ रमजान में नहीं, अगर तुम क़ियाम अल-लैल और तहज्जुद से महरूम हो जाते हो, इस बात की कुदरत तुम्हारे अंदर नहीं है कि तुम रात में बेदार होकर के अल्लाह रब्बुल आलमीन को याद रखो और दिन में नफली रोजों या रमजान के रोजों का एहतमाम कर सको, तो सुन लो कि तुमको कैद कर लिया गया है और तुमको इस बात की कुदरत से महरूम कर दिया गया कि तुम इन नेकी के कामों को अंजाम दो, क्योंकि तुम्हारे गुनाहों ने, सरकशी ने,
दीन बेजारी ने, कुरान और सुन्नत से दूरी ने तुमको कैद करके शैतान का गुलाम बना दिया है और तुम नेकियों की जानिब नहीं बढ़ पाते। इस वजह से हमारी जिम्मेदारी है कि रमजान के आने से पहले अपने गुनाहों से तौबा करें, गुनाहों पर नदामत का इजहार करें, गुनाहों के बारे में इस बात का अज़्म और हौसला लेकर के चलें कि आइंदा इन गुनाहों को अंजाम नहीं देंगे। और इसी तरीके से वो गुनाह अगर हुकूकुल इबाद से मुतालिक हैं, किसी के पीठ पीछे आपने किसी की बुराई की, चुगली और गीबत की, किसी को गाली गलौज की, किसी को तकलीफ पहुंचाई, किसी के ऊपर आवाजें कसी, किसी के ऊपर इत्तेहामात लगाए, किसी को गलत इत्तेहाम में गिरफ्तार किया, किसी को बदनाम किया, तो ऐसी सूरत में उस शख्स से जा करके माफी तलाफी करके अल्लाह रब्बुल आलमीन से तौबा कर ले, वरना कयामत के दिन ये हुकूक माफ होने वाले नहीं हैं। तो तौबा और इस्तिग़फ़ार हम कर लें, यह हमारी जिम्मेदारी है। बदकिस्मती यह है कि हमारे मुस्लिम माशरे में चुगलखोरी, गीबत, एक दूसरे की बुराई, एक दूसरे को बदनाम करने की कोशिशों के अलावा हमारे माशरे में आज कुछ नहीं रह गया। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमको इस खतरनाक बीमारी से तौबा करके और हुकूकुल इबाद की अदायगी करने की तौफीक अता फरमाए। इसी तरीके से हमारी जिम्मेदारी है कि हम वक्त की अहमियत को समझें, कौन सा वक्त कौन सी इबादत के लिए खास किया जाना चाहिए उसको समझें, और इस समझ के साथ, इस फहम व शुऊर के साथ रमजान की तैयारी करें। खाने पीने की कसरत के साथ जो आदत हमारी पड़ चुकी है उसमें कमी वाके की जाए। बीमारियों की आमाजगाह है हमारा जिस्म, हम रोजाना अपनी जबानों की लज्जतों के लिए हर तरह की चीजें खाते हैं और उसके बाद बीमारियां पाल करके वो सरमाया जो इस्लाम के लिए, बच्चों की इस्लामी तरबियत के लिए सर्फ किया जाना चाहिए था, वो बुढ़ापे में हमारी बीमारियों में जाय किया जाता है। हमारी जिम्मेदारी है कि असलाफ के तरीके को सामने रखें, जितनी जरूरत है जिंदगी गुजारने के लिए उतना खाया जाए, खाने के लिए जीना नट इख्तियार किया जाए बल्कि जीने के लिए खाएं। हमारी यह भी जिम्मेदारी है, रमजान का महीना भूख और प्यास के एहसास का महीना है, रमजान का महीना भूखे रहने और प्यासे रहने का महीना है। लेकिन बदकिस्मती यह है कि रमजान का महीना मुसलमानों के लिए खाने पीने का महीना बन गया। चादरें गिरा करके, पर्दे डाल करके दिन के उजाले में भी हमारे होटल जारी रहते हैं और रात रात भर मुसलमान इफ्तारी के बाद से लेकर के सलाते फजर की अजान तक सिर्फ यही तदबीर करता है कि आज रात में क्या खा लिया जाए, कौन सी चीजों का इंतखाब किया जाए, कौन सी डिशें तैयार की जाएं। माफ फरमाएंगे, इस तरीके से इबादात को अंजाम दे पाना मुमकिन नहीं है। हमारे असलाफ का तरीका था कि जब शदीद भूख लगी थोड़ा सा कुछ खा लिया फिर अल्लाह की इबादत में मसरूफ हो गए, यही तरीका हमको इख्तियार करना चाहिए। इसी तरीके से हमारी जिम्मेदारी है कि रमजान के अहकाम व मसाइल को समझें। रमजान के अहकाम व मसाइल को समझने के लिए अभी से उलमाए किराम से जुड़ें, उनके दुरूस में हाजिरी दें और कुरान और सुन्नत की रोशनी में उनसे रमजान के मसाइल को समझने और उस पर अमल पैरा होने के लिए अपने आप को तैयार करने के लिए पूरी जस्तजू करें, यह हमारी बुनियादी जिम्मेदारी है। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमको कुरान और सुन्नत के मुताबिक चलने, कुरान और सुन्नत की पैरवी करने की तौफीक अता फरमाए। आप देखें उस रिवायत को जो कि सहीहुल जामे की रिवायत है, अल्लामा अल्बानी रहमतुल्लाह अलैह ने उसको सही करार दिया कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुमे के दिन मस्जिद नबी में तशरीफ लाए, पहली मिंबर की पहली सीढ़ी पर अपना मुबारक कदम रखा और आमीन कहा, दूसरी सीढ़ी पर फिर से अपना मुबारक कदम रखा और आमीन कहा, तीसरी सीढ़ी पर जब कदम रखा तो फिर से आमीन कहा, और जब सहाबे इकराम ने पूछा कि ये आपका अमल खिलाफे मामूल है, आपने ऐसा क्यों किया, तो फरमाया कि जिब्रील अमीन अल्लाह रब्बुल आलमीन की जानिब से मेरे पास भेजे गए थे और उन्होंने पहली सीढ़ी पर कदम रखने के बाद फरमाया कि उस आदमी को अल्लाह रब्बुल आलमीन अपनी नेकियों से महरूम कर दे जो जब मेरा नाम आए तो मेरे ऊपर दरूद न भेजे, तो मैंने आमीन कह दिया।
उसके बाद दूसरी सीढ़ी पर जब मैंने कदम रखा तो जिब्रील अमीन ने कहा कि अल्लाह रब्बुल आलमीन उसको जन्नत से महरूम कर दे और अपने अजाब का मुस्तहिक बना दे, जो माँ बाप को उनके बुढ़ापे में पाए और उनकी खिदमत करके अपने आप को जन्नत का मुस्तहिक ना बना ले। तो भी मैंने आमीन कह दिया। और उसके बाद तीसरी सीढ़ी पर आमीन कहने का मकसद ये था कि उन्होंने फरमाया कि जो शख्स रमजान को पाता है, रमजान के मुबारक अय्याम उसको मिलते हैं और इन अय्याम में अल्लाह रब्बुल आलमीन से रो करके, गिड़गिड़ा करके तौबा इस्तिगफार नहीं कर लेता, जन्नत का मुस्तहिक नहीं बन जाता, अपनी मगफिरत नहीं करा लेता, तो ऐसी सूरत में उस पर अल्लाह रब्बुल आलमीन का गजब है। तो मैंने उस पर भी आमीन कहा। इस वजह से हमारी जिम्मेदारी है कि हम अभी से रमजान की तैयारी के लिए, रमजान को पाने की दुआओं के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन से जुड़ जाएं, मस्जिदें आबाद करें और अल्लाह रब्बुल आलमीन की रजामंदी को तलाश करने की कोशिश करें। हम जब तक जिए तब तक इस्लाम पर जिए, जब हमारा खात्मा हो तो ईमान पर हो। बारकल्लाहु लना वलकुम फिल कुरान मजीद व नफानी व इयाकुम बिल आयाति व ज़िक्रिल हमीद इन्नहु तआला जवादुन करीमुन मलिकुन बर्रुर रऊफ।